दिल्ली मुंबई रेलवे लाइन पर औद्योगिक नगरी हिंडौन सिटी और श्री महावीर जी के मध्य स्थित शिकरोदा मीणा रेलवे स्टेशन पर आज भी मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। 30 साल से संचालित इस स्टेशन की बदहाली की सुध यहाँ के क्षेत्रीय सांसद सहित रेलवे विभाग ने भी नहीं ली है, जिसे ये स्टेशन टिकट विंडो, पेयजल, शौचालय, वेटिंग हॉल, स्टेशन की चार दीवारी, साफ सफाई, प्लेटफॉर्म की लाइट, बैठने के लिए बेंच, प्लेटफॉर्म की ऊंचाई जैसी मूलभूत सुविधाओं के लिए आज भी मोहताज है। स्टेशन है सिकरौदा, जिस पे कोई व्यवस्था नहीं है। बच्चा लेट चढ़े तो इसमें गिरने की समस्या है और बरसात होती है तो इसमें भीग जाते हैं बच्चा लेकर, और यहाँ कोई व्यवस्था नहीं कर रही है। तो शौचालय की व्यवस्था नहीं है यहाँ पे? कतई नहीं है। और टिकट वाला कबू आ जाता है, कबू नहीं आता है। और गाड़ी रखती है सब? गाड़ी बिल्कुल लोकल और कट्टा रखता है, नहीं कोई और गाड़ी नहीं। कब से है स्टेशन ऐसा है? ये स्टेशन तो देखो कि मो कोई 25-30 साल है कि आज जब से ऐसा ही बनना है। तो सांसद विधायक यहाँ के लोग बाबा ने नहीं बताया? कतई नहीं, बिल्कुल कोई नहीं आया। सांसद विधायक कोई नहीं आया? कोई नहीं आया यहाँ पे बनाने कोई आया बनी नहीं यहाँ पे, कोई व्यवस्था नहीं, ना पानी की। कोई बच्चा प्यास से मरा करा तो मरा ही करा, कोई एक नहीं कि हेड पंप लगा दे कि कोई प्याऊ लगा दे, बिल्कुल ही नहीं यहाँ पे। तो आप इसी काम के सिकरौदा मीना के? हाँ, सिकरौदा मीना। क्या नाम है आपका? सिकरौदा मीना रेलवे स्टेशन पर क्या सुविधा है, इसी तरह देखते हैं? रेलवे स्टेशन पर क्या सुविधा है? शौचालय है, पानी की सुविधा है, टिकट वाला टाइम से नहीं आता है, और बढ़िया वो बैठने उठने को कुछ चीज़ भी नहीं है। ट्रेन पर चलने की कोई सुविधा नहीं है, ऊंचा बहुत है। अच्छा, ये प्लेटफॉर्म नीचा है? नीचा है मतलब सिकरौदा स्टेशन पर मूलभूत सुविधाओं का अभाव है। यहाँ का स्टेशन भी काफ़ी नीचा है, जिसके कारण ट्रेन आती है तो उस पर चढ़ने में परेशानी होती है काफ़ी। और यहाँ पर लैट्रिन की सुविधा भी नहीं बनी हुई है, जिसके कारण लोगों को खुले में बैठना पड़ता है। और पानी की सुविधा नहीं है, सिर्फ एक टंकी बनी हुई है। अच्छा। जिसमें भी कभी कभी पानी भरा जाता है। आप सिकरौदा काम की हो क्या? हाँ जी, हम सिकरौदा काम की। तो टिकट के लिए क्या व्यवस्था है यहाँ पे? टिकट के लिए एक काउंटर नहीं है, कोई आता है यहाँ पर टिकट बेचने के लिए गांव से, लेकिन यहाँ पर काउंटर नहीं बना हुआ है। शौचालय की व्यवस्था नहीं है और शौचालय भी नहीं है। यहाँ पे सुविधाओं का अभाव है, टिकट काटने में भी दिक्कत आती है हमें। यात्री बरसात में रुकना पड़ता है सुविधाओं की वजह से। यहाँ पे शौच की व्यवस्था नहीं है, और प्लेटफॉर्म भी इतना नीचा है कि यहाँ पे हादसे का भाव बना रहता है, चढ़ने में दिक्कत आती है। और यहाँ पे कोई उचित व्यवस्था नहीं है ऑटो वगैरह रुकने के लिए। संभल में 5 सूत्री मांगों के लिए शिक्षा मित्र इकट्ठे हुए, जहां उन्होंने जमकर अपनी ताकत का बखान किया। भाषणबाजी के दौर के बीच उत्तर प्रदेश